अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं शाइस्ता बातें। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हम आपके लिए एक ज़बरदस्त और शानदार वीडियो लेकर आए हैं। आज की वीडियो में हम आपको प्रेगनेंसी में खांसी का इलाज बताने वाले हैं। ये वीडियो बहुत खास है, इसे शुरू से लेकर पूरा देखिएगा। जीरा यानी क्यूमिन एक ऐसा मसाला है जो ना सिर्फ खाने को रौनक देता है बल्कि आपकी सेहत के लिए भी फायदेमंद होता है। आज हम बात करेंगे कि कैसे जीरे का पानी प्रेगनेंसी में होने वाली खांसी को कम करने में मददगार साबित होता है। चलिए आपको जीरे के पानी के 3 जबरदस्त फायदे बताते हैं। नंबर 1, जीरा आपके गले को आराम पहुंचाता है, जिससे खांसी में सुकून मिलता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज गले की जलन को भी कम करते हैं। नंबर 2, प्रेगनेंसी में डाइजेशन का भी इश्यू हो सकता है। जीरे का पानी हाजमे में बेहतरी करता है, गैस और एसिडिटी को भी कम करता है। नंबर 3, जीरे के पानी में ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो आपकी सेहत में बेहतरी करते हैं। इसमें आयरन, मैग्नीशियम, कैल्शियम और विटामिन बी पाए जाते हैं। अब आपको जीरा पानी की रेसिपी बताते हैं। जीरा पानी बनाना भी बहुत आसान है। एक चाय का चमचा जीरा पानी में डालकर उबाल लें। जब पानी आधा हो जाए तो छान कर थोड़ा सा शहद मिलाएं और गरम गरम पिएं। प्रेगनेंसी में कोई भी घरेलू टोटका आजमाने से पहले हमेशा डॉक्टर से मशवरा लें। जीरे के पानी को भी कम मिकदार में पिएं। तो आज अपने जाना, जीरे का पानी एक कुदरती और आसान तरीका है प्रेगनेंसी में खांसी को ठीक करने का। इससे न सिर्फ गले को आराम मिलता है बल्कि सेहत को भी बेहतर बनाता है। व्यूअर्स, वीडियो देखने का शुक्रिया। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हम आपके लिए इसी तरह की अच्छी वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को अभी लाइक करें, शेयर करें। शाइस्ता बातें यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और जिन्होंने शाइस्ता बातें यूट्यूब चैनल को पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है, उनका बहुत शुक्रिया।